पीटीओ से उपकरण जोड़ना। पीटीओ से उपकरण चलाने के लिए प्रोपेलर शाफ्ट का सही जुड़ना बहुत जरूरी है। आइए अब देखते हैं कि रोटरी टिलर को कैसे जोड़ा जाता है और जोड़ते समय किन बातों का ध्यान रखना चाहिए। रोटरी टिलर को ट्रैक्टर के साथ जोड़ दें। पीटीओ शाफ्ट से रोटरी टिलर स्प्लाइन शाफ्ट की दूरी नापिए। प्रोपेलर शाफ्ट को पूरी तरह से अंदर करके उसकी लंबाई नापें। ये लंबाई पीटीओ शाफ्ट से रोटरी टिलर स्प्लाइन शाफ्ट की नापी गई लंबाई से 1.5 से 2 इंच कम होनी चाहिए। प्रोपेलर शाफ्ट का अंदर वाला भाग लंबाई में बाहर वाले भाग से आधा इंच कम होना चाहिए। प्रोपेलर शाफ्ट को जोड़ दें और ध्यान रहे शीयर बोल्ट हमेशा उपकरण साइड में ही हो। यूजे क्रॉस और स्प्लाइंस को हमेशा ग्रीस करें। चेतावनी, प्रोपेलर शाफ्ट चलाते समय उपकरण को पूरी तरह ऊपर न उठाएं। इससे प्रोपेलर शाफ्ट और स्प्लाइन शाफ्ट दोनों के टूटने का खतरा हो सकता है। अब आप इस रोटरी टिलर को पीसी या डीसी सेटिंग करके पडलिंग में भी बेहतरीन तरीके से इस्तेमाल कर सकते हैं।